टेक्नो स्पार्क गो साउंड प्रॉब्लम। तो आप लोगों का भी क्या टेक्नो का फ़ोन है एंड साउंड प्रॉब्लम हो रहा है, तो आज की हमारी वीडियो आप लोग लास्ट तक जरूर देखें एंड हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या टेक्नो का फ़ोन में आपका साउंड प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप लोग इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो फाइनली आपको अपने फ़ोन के सेटिंग पर आ जाना है। जैसे ही आप लोग अपने फ़ोन के सेटिंग पर आएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा। आप लोगों को फ़ोन के सेटिंग को स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन दिखेगा स्पेशल फंक्शन के नाम से, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और एंड वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें तभी समझ में आएगा। तो आप लोगों को स्पेशल फंक्शन पर करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग एक स्पेशल फंक्शन पर करेंगे क्लिक तो यहाँ पर एक्सेस विजिबिलिटी के नाम से एक ऑप्शन दिख रहा है, इसी पर आप लोगों को करना है क्लिक। जैसे ही आप लोग करेंगे क्लिक तो आपको आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। फिर आप लोगों को स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर मानो ऑडियो ऑफ रहेगा, तो आप लोगों को इसको ऑन कर देना है। एंड यहाँ पर अपना ऑडियो यहाँ पर आप लोगों को बैलेंस कर लेना है। जैसे आपका ऑडियो जिस पर भी परफेक्ट रहे उसी पर आप लोगों को बैलेंस कर लेना है एंड आपका प्रॉब्लम 100 में से 100% सॉल्व हो जाएगा। तो आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं एंड हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यहाँ पर मानो ऑडियो को ऑन करके ही रखें। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड लक।